मैं दिल्ली गया था तभी पापा का मेरे पास फोन आया। उन्होंने बताया घर के पास एक डॉग को बहुत ज्यादा खून निकल रहा है। रात का समय था पर बिना कुछ सोचे मैं सीधा घर निकल गया और घर पहुंचा तो देखा पापा ने उसे एक कपड़े में लपेट रखा है। उसे तुरंत उठा के मैं डॉक्टर के पास ले गया और यही सोचता रहा कि कुछ बड़ी प्रॉब्लम ना हो। डॉक्टर ने चेक करा लेकिन उन्हें कुछ समझ नहीं आया कि क्या हुआ है। सुबह देखा तो वो अपनी पिछली दोनों टांगों से चल नहीं पा रही थी। मैंने फटाफट से उसे कुछ खाने को दिया और फिर मैं उसे एक्सरे के लिए ले गया। पर जब एक्सरे करवाया तो पता चला कि उसकी बैकबोन टूट चुकी है। मैं खुद हैरान था ये देख के कि उसकी बैकबोन कैसे टूटी, पर मैंने सीसीटीवी में चेक करने पे पाया कि उसके ऊपर कोई गाड़ी चढ़ा गया। वो क्लिप इतनी दर्दनाक थी कि मैं उसे डाल भी नहीं सकता। फिर एक उम्मीद लेके मैंने उसकी मेडिकेशन चालू करी। उसके लिए कार्डबोर्ड का एक घर बनाया जिसमें वो आराम से रह सके। लेकिन काफी दिनों तक ये करने के बावजूद हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। वो मासूम बच्चा सड़क पे घिसट घिसट के चल रहा था एक बेशरम इंसान की वजह से, जिसने उसकी जिंदगी बर्बाद कर दी। और आखिर में जाके मैंने एक एम्बुलेंस को बुलाया क्योंकि हमारे इस प्यारे से बच्चे को लेके जा रही है इसका आगे का इलाज करवाने के लिए, ताकि ये फिर से चल पाए। लेट्स प्रे फॉर हर, ताकि वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए।